तो अगले 24 घंटे मैं खाने वाला हूँ ओनली सर्किल फूड। भाई देखना तो ये ना कि आखिर ये गोल मटोल से खाने हैदराबाद में मिलते कहाँ पर है। तो मुझे देखिए कचौरी की दुकान, भाई यहाँ पर ना गरम गरम कचौरी तैयार किया जा रहा था। फिर मैंने अपनी कचौरी ली और फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के कचौरी का पहला बाइट लिया। तो भाई वाकई में कचौरी बहुत अच्छी थी। फिर भाई मैं आ गया था एक मिठाई वाले के पास और यहाँ से मुझे मिला एक गोल मटोल से गुलाब जामुन। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के मैंने गुलाब जामुन का पहला बाइट लिया। तो भाई गुलाब जामुन बहुत मीठा हो रहा था। उसके बाद मेरी नजर पड़ गई एक गोलगप्पे वाले पर। भाई वैसे तो उसको पानी पूरी के नाम से जाना जाता है। फिर मैंने इससे अपनी एक प्लेट बनवाई और फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के पहला बाइट लिया। तो भाई वाकई में खानदानी किस्म के गोलगप्पे। फिर मैं आ गया था एक बर्गर की शॉप पर। यहाँ पर मुझे दिखा मसालों से भरा हुआ चटपटा कबाब। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के मैंने कबाब का पहला बाइट लिया। भाई वाकई में बहुत अच्छा था कबाब।